पनीर काठी रोल खाना किसे पसंद नहीं है, जो भी देखे उसके मुंह में पानी आ जाता है। तो चलिए आज पनीर काठी रोल बनाते हैं। तो पहले हम दही में सारे मसाले को मिक्स करके दही को अच्छे से पनीर में कोट कर लिए हैं और फिर उसके बाद हम इसे भून लेंगे। और पनीर को तब तक भूनना है जब तक ये साइड से ऑयल रिलीज होना शुरू ना हो जाए। जब ऑयल रिलीज होना शुरू हो जाए तो अब हम इसमें डाल देंगे सब्जियाँ। मैं यहाँ पे सब्जी टमाटर, शिमला मिर्च और प्याज ली हूँ। आप अपने मनपसंद की सब्जियाँ लेकर 70 to 80% कुक करना। फिर उसके बाद हम मैदा से बनाए हैं लच्छा पराठा और लच्छा पराठा को भी अलट पलट कर सेक लेंगे। फिर उसके बाद हम अपना पनीर वाला फिलिंग डालकर अपना पनीर काठी रोल तैयार कर लेंगे। इसकी डिटेल वीडियो मेरी YouTube चैनल कुकिंग विद सिम्मू पे है, जाकर YouTube पे आप देख सकते हो। और अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब और फॉलो नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को और फॉलो भी कर लेना।